हेलो दोस्त, न्यू सफर चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्त, इस चैनल की खासियत हम आपको बता दें कि इस चैनल पर आपको जॉब से रिलेटेड, एडमिट कार्ड रिजल्ट से रिलेटेड वीडियो मिलता है दोस्त। तो इसलिए चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए दोस्त, ताकि आप लेटेस्ट अपडेट और जो भी इन्फॉर्मेशन वाली इंपॉर्टेंट वीडियो हो आप लोगों को मिल जाए दोस्त। और हम आपको बता दें कि दोस्त, आपको इस चैनल पर आपको फेक वीडियो नहीं बताई जाती है। फेक वीडियो आपको कभी नहीं बताई जाएंगी और भविष्य में भी नहीं बताई जाएंगी दोस्त। और हमेशा हम ट्रस्टेड वीडियो ही बनाते हैं, ताकि आप लोग वजह से या हमारा इमेज, चाहे आप लोग को परेशान करने की हमारा कोई भी टारगेट नहीं है दोस्त। तो आप लोग इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए दोस्त। आप लोग को बहुत से यूट्यूब आपको बहुत से चैनल मिल जाएंगे जो फेक वीडियो बना देते हैं। आप लोग क्वेश्चन करते हैं, उसके आंसर नहीं मिलते हैं दोस्त। आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करके आप लोग को जो आपके मन में जो कोई भी सवाल हो, आप लोग तुरंत नीचे कमेंट कर सकते हैं दोस्त। तो दोस्त, अब चलिए आज लोग हम बात करते हैं ईस्टर्न रेलवे कोलकाता। टाइम वेस्ट न करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। ईस्टर्न रेलवे कोलकाता के बारे में बात करेंगे तो कोलकाता में जो भी निकली है आपकी अप्रेंटिसशिप, तो इसमें बहुत बम्फर सीट है आप लोगों के लिए दोस्त। तो आप लोग इसको आराम से नोटिफिकेशन को पढ़ लीजिए दोस्त। देख लीजिए, यहाँ ओपनिंग डेट बताया जा रहा है 14 फरवरी 2020 को 10 बजे आपका स्टार्ट हो जाएगा। क्लोजिंग डेट बताया जा रहा है 13 मार्च तक आपका चलेगा। और आपका मेरिट लिस्ट, सिलेक्टेड कैंडिडेट के लिए मेरिट लिस्ट बताया जा रहा है दोस्त कि आप लोग को जारी कर दिया जाएगा, 30 मार्च तक जारी कर दिया जाएगा दोस्त। तो और बात करेंगे इसमें ट्रेड वाइज बात करेंगे इसमें, तो देख लीजिए दोस्त, ए में बता रहा है कि हावड़ा डिवीज़न में बता रहा है कि आप लोग को इतने ट्रेड हैं और टोटल सीट इतने हैं दोस्त। इसमें टोटल सीट देख सकते हैं आप लोग। टोटल सीट के बाद यूआर के इतने सीट हैं, और एससी में, एसटी में, ओबीसी में, ईडब्ल्यूएस में, पीडब्ल्यूबीडी में, ईएसएम में देख सकते हैं आप लोग। यदि आप लोगों को इसमें इसका मतलब नहीं पता है तो आप लोग थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको लोग चलिए आगे हम बता देंगे दोस्तों। और देख सकते हैं इसमें सालदा डिवीज़न में देख सकते हैं, मालदा डिवीज़न में देख सकते हैं। आप लोग इस तरह से देख सकते हैं, अपना ट्रेड देख लीजिए। जिस जिस जोन, जिस डिवीज़न में आप लोग फिल करना चाहते हैं, आप लोग को नज़दीकी शहर या जो भी आप लोग अच्छा लगे उस डिवीज़न में आप लोग फिल कर सकते हैं दोस्त। तो आप लोग के ऊपर चॉइस है, तो आप लोग जो भी प्रेफरेंस डाल सकते हैं डाल लीजिएगा दोस्त। और बात करते हैं इसमें, देख लीजिए अनसोल डिवीज़न में देख लीजिए, आप लोग को भी बहुत अच्छे से पोस्ट बताया गया है, बहुत अच्छा अच्छा सीट भी दिया गया है, बहुत ज़्यादा मात्रा में बताया गया है दोस्त, देख लीजिए। और भी देख सकते हैं यहाँ नीचे इस तरह से आप लोग अपना देख सकते हैं। यदि आप लोग इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिए, वहाँ से जाकर के आप डाउनलोड कर सकते हैं दोस्त। और इसकी बात बता दें दोस्त, ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दे दिए हम, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए, वहाँ से आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक पर क्लिक करके आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं दोस्त। और बात करें दोस्त, देख लीजिए इसमें शॉर्टकट अभी हम लोग बात कर रहे थे, इसको इंग्लिश में कहा जाता है, एब्रीविएशन कहा जाता है दोस्त। देख लीजिए पीडब्ल्यूबीडी में देखिए उसका पूरा नाम क्या होता है, पर्सनल विथ बेंचमार्क डिसेबिलिटी। ईएसएम, यूआर मीन्स क्या होता है, अनरिजर्व होता है। बहुत लोग परेशान हो जाते हैं यूआर क्या होता है, बस जानते हैं यूआर पर सभी लोग फाइट कर सकते हैं, लेकिन यूआर का मतलब नहीं समझ पाते हैं दोस्त। तो आप लोग इस तरह से आप लोग देख सकते हैं इसका एब्रीविएशन दोस्त। चलिए वेस्ट ना करते हुए टाइम को देखिए, वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं। इसमें देख लीजिए 15 से 24 तक एज मांगा गया है। और इसमें आगे बात करेंगे दोस्त, क्वालिफिकेशन मांगा गया है 10th प्लस ITI मांगा गया है। इसमें 10th प्लस ITI मांगा गया है। तो आप लोग इस तरह से 10th प्लस ITI किए हैं तो आप लोग फील कर सकते हैं। मिनिमम 50% मार्क होना चाहिए आप लोग का। NCVT SCVT दोनों चलेगा इसमें। मेडिकल सर्टिफिकेट, मेडिकल फिटनेस का बात करेंगे दोस्त, इसमें मेडिकल क्या होगा, आपको 1961 1992 के हिसाब से जो भी बताया गया है उसके हिसाब से आपको मेडिकल लिया जाएगा। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दे दिए नीचे, आप लोग जाकर के क्लिक करके आपके मन में जो कोई भी सवाल हो दोस्त, तुरंत राइट डाउन क्वेश्चन अपने के मन में जो भी हो लिख सकते हैं दोस्त। बात करते हैं इसमें रिजर्वेशन भी दिया गया है, आप लोग जिससे बिलोंग करते हैं कैटेगरी से आप लोग अपना रिजर्वेशन देख सकते हैं दोस्त। और मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करेंगे तो दोस्त, आप लोग का मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा, मेरिट बेस पर है दोस्त, ये भी क्लियर कर देते हैं दोस्त, ये मेरिट बेस पर है आपका। तो यदि आप लोग 10th और ITI किए हैं तो आप लोग 10th और ITI पर क्या कर सकते हैं, आप लोग भर सकते हैं इसको। और यदि आप लोग 8 पास हैं और ITI पास हैं तब भी आप लोग भर सकते हैं। तो इसमें पूरा बताया गया है कि आप लोगों को कैसे सिलेक्शन होगा। तो देख लीजिए, आधा नंबर आपका लिया जाएगा 8 या 10 का, और आधा नंबर लिया जाएगा ITI का, दोनों को मिला करके आपका मेरिट लिस्ट तैयार होगा दोस्त। और अब बात करते हैं इसमें, देख लीजिए बताया गया इसमें आपको डेढ़ गुना बच्चे को इसमें बुलाया गया है, 1.5 टाइम्स बुलाया गया है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए। और एप्लीकेशन फीस की बात करते हैं तो 100 रुपया मांगा गया है। और नो फी फॉर बताया ST SC PWD वोमेन के लिए बता दें कि इसमें कोई फीस नहीं है। तो और बता सकते हैं, यदि आप लोग फीमेल्स हैं तो फीमेल से भी बिलोंग कर सकते, फीमेल वाले भी भर सकते हैं, मेल वाले भी भर सकते हैं, दोनों लोग भर सकते हैं। इसका भरने का ऑनलाइन मोड है। और बात करते हैं इसमें, देख लीजिए नीचे आप लोग को ये सब डॉक्यूमेंट्स आप लोग को अपलोड करना है, तो ये सब बताने की कोई ज़रूरत नहीं, आप लोग को सब पता ही होगा। तो चलिए बात करते हैं दोस्त। और इसमें तो यदि आपके मन में कोई भी सवाल है, त्रुटि और जो भी आपके मन में संकोच हो, सवाल हो, आप लोग तुरंत निसंकोच होकर तुरंत क्लिक करके कमेंट बॉक्स में
लिख सकते हैं दोस्त। तो आप लोग को आशा है कि समझ में आ गया होगा, तो तुरंत लिखिए। और बात करते हैं दोस्त सैलरी के बारे में। तो सैलरी वाले वीडियो को आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप लोग क्या करते हैं, कर सकते हैं, आई बटन पर क्लिक करके आप लोग सैलरी वाले सेक्शन पर जाकर के सैलरी के बारे में देख सकते हैं, सैलरी क्या रहता है, आपको इसमें क्या मिलता है दोस्त। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों को शेयर करिएगा। और हमने इस नोटिफिकेशन को सबसे पहले बताया है, तो आप लोग तुरंत अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए, एक लाइक तुरंत लगा दीजिए दोस्त। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्त।